हेलो फ्रेंड, ये हमारे रियान भाई है। ये मेम्ब्रेन वॉश कर रहे हैं केमिकल डालकर। ये 1000 लीटर का प्लांट है। इनका 500 पानी आ रहा था। आगे देखते हैं वॉश करने के बाद कितना पानी आता है। तो ये देखिए इसमें गंदगी कितनी है। तो देखिए हमारा बैक वॉश ये किया हमने, पूरा सर्विसिंग की है इसका भी मेम्ब्रेन का। देख के चालू करके कितना पानी देता है। तो ये देखिए फ्रेंड, वॉश हुआ है मेम्ब्रेन। आप फ्लो देख सकते हो, तकरीबन 1100 फ्लो आ रहा है। पहला इनका 400 फ्लो चालू था। और वेस्टेज इनका देखो 2000 के करीब वेस्टेज है। और TDS भी आप देख सकते हो, 55 TDS है।